दोस्तों, क्या आप भी अपने लैपटॉप की आवाज़ से परेशान हैं कि आवाज़ बहुत कम है और आपका जो है ना हेडफोन कनेक्ट करते हैं तो जो है ना मज़ेदार सुपरसोनिक आवाज़ नहीं आती। तो आए आपको बहुत जल्दी जो है ना सिखा देते हैं कि आप अपनी जो है ना लैपटॉप की आवाज़ को कैसे बढ़ा सकते हैं। ये देखिएगा, ये विंडो प्लस आर आपने प्रेस करना है। ये देखिएगा, ये विंडो खुल जाएगी। इसमें आपने ये देखना है, ये देखिएगा क्या लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पे आपने प्रेस करना है MMSYS.CPL MMSYS.CPL और यहाँ पे प्रेस कर देना है ओके। ये देखिएगा, ओके प्रेस किया, यहाँ पे ये ओके प्रेस कर दिया तो इस फॉर्मेट में आपका खुल जाएगा। ये देखेंगे, ये फॉर्मेट आपके सामने आ जाएगी। ये देखें, यहाँ पे आपका आ रहा है स्पीकर। जो आपका स्पीकर है इसको आपने इस पर डबल टैप करना है और आपका जो है ना ये खुल जाएगा। ये देखिएगा एंटर पे आप ये आ गया। अब आपने इसमें एडवांस में चला जाना है। ये देखिएगा एडवांस ऑप्शन लिखा हुआ है, इसको क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके पास ये आ जाएगा। यहाँ पे आपकी 24 बिट पॉइंट, ये मैंने अभी बढ़ाई है। ये देखें, यहाँ पे पहले थी ये 16 बिट। ये देख रहे हैं आपने इसको मैक्सिमम पे ले जाना है। अब ये देखें, फर्स्ट मैं यहाँ पे कर देता हूँ और अब इसकी आवाज़ चेक कीजिएगा कितनी ज़बरदस्त आवाज़ होगी। और अब आप इसको जो है ना ये इसके आप हेडफोन को भी आप सेट कर सकते हैं। यहाँ से ऑफ़ है, इसको आप क्लिक करेंगे और ये आपकी सुपरसोनिक साउंड हो जाएगी। ये देखिएगा, और इस तरीके से आप अपने पीसी की आवाज़ को बूस्ट कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मज़ीद वीडियो देखने के लिए भी आपको जो है ना बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो भी आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपके पीसी में आवाज़ बहुत कम है तो आपने क्या करना है, बहुत ही आसान तरीक़ाकार है। ये देखिएगा, विंडो प्लस आर को आप प्रेस करना है। यहाँ पे आपने लिखना है MMSYS.CPL। ये देखिए आप MM, ठीक हो गया। इसको एंटर प्रेस कर देना, ये ओके हो गया। ये आपका आ जाएगा डिफ़ॉल्ट स्पीकर। इसको आपने डबल टैप करना है स्पीकर पे आके और ये इस तरीके से आपका ये कुछ आ जाएगा। और इसके बाद आपने ये क्या करना है, ये देखिएगा यहाँ पे आपका लिखा हुआ है, इसमें आपने इसकी एडवांस पे आ जाना है, सेटिंग पे एडवांस पे आके आपने यहाँ पे मतलब जो है ना ये देखें, आप टेस्ट कीजिएगा। तो अगर आप इसको ये इस पर मैक्सिमम पे आपने कर देना है जितना आपका मैक्सिमम हो, क्योंकि अक्सर पे 16 बिट होता है, 16 बिट होता है, 24 बिट होता है। आपने इसको मैक्सिमम जो भी आपने सिलेक्ट कर देना और फिर यहाँ से आपने प्रेस कर देना है। ये देखिएगा, अब चेकिंग। अच्छा, आप इसमें एक और काम भी कर सकते हैं। आपका जो है ना हेडफोन को अगर आप जो है ना ये देखें, आप सुपरसोनिक ऑडियो आप सुनना चाह रही हैं, आपके हेडफोन की सेटिंग में ऑफ़ होती है ये अक्सर, तो इसको यहाँ से आपने आके ऑन कर देना है। और बड़ा कमाल का जो है ना ट्रिक है, यूज़ कीजिएगा। रिज़ल्ट हो तो बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू।